This news is brought to you by P3Y। बिलासपुर जिला मुख्यालय पर सिनेमा कॉलोनी में रविवार को दोपहर बाद अचानक एक 2 मंजिला रिहायशी मकान गिर गया। हालांकि इस हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन मकान में रखा सारा घरेलू सामान मलबे के नीचे दब गया। वहीं साथ लगते एक अन्य मकान को भी क्षति पहुंची है। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक इस मकान के साथ एक अन्य मकान में खुदाई का काम चल रहा था, तभी अचानक ये मकान गिर गया। इस मकान में मौजूद मोहित ने बताया, मकान गिरने से कुछ समय पहले वे अपने कमरे में आराम कर रहे थे। अचानक कुछ टूटने की आवाज आई, जिसके साथ में खुदाई का काम चला हुआ था। जैसे ही वे मकान से बाहर निकले और देखते ही देखते पूरा मकान गिर गया। मेरा नाम मोहित चंद है और मैं बस यहीं पे जो अभी मकान गिरा है इसी में रहता हूँ। तो हुआ कि अभी थोड़ी देर पहले मकान गिरने से जस्ट थोड़ी देर पहले मैं अपनी बेड के ऊपर बैठा था, फिर एकदम से क्रैक की आवाज़ आई। पूरे एकदम मोटी क्रैक पड़ गई यहाँ पे, पूरा स्टार्टिंग से पूरे एंड तक। तो फिर मेरे को थोड़ा शक हुआ कि हाँ साइड में खुदाई चल रही, तो मे भी शायद बिल्डिंग गिर सकती है। तो पहले मैं नीचे आया, फिर मैंने उनको बताया कि हाँ आपने अगर काम किया तो आप बिल्डिंग देख लें एक बार कि पूरी बिल्डिंग हिल रही है और मे भी गिर सकती है। तो फिर वो जब वहाँ पे देखने गए तो जो दोनों बिल्डिंग्स के बीच की दरार थी उससे धुआं सा निकलने लग गया। तो फिर मेरे को आइडिया लग गया कि हाँ गिरने वाली है। तो फिर उस टाइम दिमाग में कुछ नहीं आया, फिर मैं फटाफट बिल्डिंग के अंदर गया। अपना डॉगी को जैसे ही मैंने उठाया और नीचे आया, उसके 30 सेकंड बाद एकदम से पूरी की पूरी बिल्डिंग कोलैप्स कर गई। यहाँ पे बिल्डिंग में अभी लकीली फ़िलहाल मैं और मेरा डॉगी था। मेरे मदर जो मेरी सिस्टर से मिलने चंडीगढ़ गई थी और ड्यूटी के लिए जॉब के लिए चले गए थे। दिव्य हिमाचल टीवी के लिए बिलासपुर से अभिषेक सोनी की रिपोर्ट। P3Y का अर्थ है परम जी, पप्र परम योग, पहला P परम योग। परम जी और उनकी अदृश्य पावन शक्ति जो कि पूर्ण व्यवस्था की आत्मा है। दूसरा P पप्र शरीर है। इच्छाएं पूर्ण होती हैं, विपत्ति विलीन होती है। तीसरा P परम और Y से योग। परम योग मन है, उससे मन की शांति मिलती है। P3Y एक पूर्ण व्यवस्था है। व्यवस्था की सुरक्षा से सभी मिलता है। चीनी खाओ, मिठास का अनुभव लो। P3Y करो, P3Y से होने वाले सुख का अनुभव लो। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 8219985344 या 7018858760 या फिर 821944242405।